गाड़ी आज मैं चलाऊंगी। अरे क्या हुआ? लगता है मैं अपना वॉलेट वहाँ टेबल पर ही भूल गया। 1 मिनट में लेकर आता हूँ, ठीक है? ओके। गेट खोलो, गेट। अरे डोर खुलने के लिए बोल रहा है भाई। ओ भाई पीछे का डिक्की खुल रहा है गाइस। 哎呦我的妈！ ओ भाई